दुनिया का सबसे खूबसूरत तरीन लफ्ज अल्लाह है। दुनिया का सबसे मीठा तरीन नाम मोहम्मद है। दुनिया की सबसे मुकम्मल तरीन किताब कुरान मजीद है। दुनिया की सबसे बेहतरीन इबादत नमाज है और दुनिया का सबसे बेहतरीन पैगाम आज़ान है। और दुनिया का सबसे कीमती और खुश नसीब इंसान आप हैं, क्योंकि आप उस नबी के उम्मती हैं जिस नबी की उम्मत में आने के लिए पैगंबरों ने दुआएं की हैं। सुभान अल्लाह।